आज हम आप लोगों को वॉल स्टिकर का रिव्यू दिखाएंगे। वैसे तो छोटे बच्चों को वॉल पर स्टिकर लगाना बहुत पसंद है। ये स्टिकर आपकी दीवार को काफ़ी खूबसूरत बनाता है, तो इसे दीवार पे लगाना तो बनता है। इसकी प्राइस की बात करो तो ये सिर्फ और सिर्फ 84 का है। अगर आप लोगों को भी चाहिए तो हमें कमेंट में लिंक टाइप कीजिए, आप लोगों के पास लिंक पहुँच जाएगा। आइए आप लोगों को इसे पास से दिखाते हैं। एंड हाँ, हमारी वीडियोज़ को लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। ये स्टिकर पूरा प्लास्टिक का है। इसमें बर्ड्स, हार्ट का शेप, ब्रांचेस सब कुछ दिया गया है। इसके ऊपर रेटिंग देने के लिए लिखा गया है। एंड इसे लगाने का तरीका काफ़ी इजी है। इसमें सब कुछ नंबर वाइज दिया गया है। ये रहा इसका फाइनल लुक। आप लोगों को कैसा लगा ज़रूर बताइएगा।